फिलहाल रास्ता तो ठीक ठाक है, लेकिन ये जो रात में सफ़र करने लायक नहीं है। अगर आप ग्रुप में हैं तो आप रात में सफ़र कर सकते हैं। बाकी देख सकते हैं कि रोड कितना ज़्यादा हरा गोरू यानी गैया वैया मौजूद है। हम लोग तो इधर 10 से 15 लोग हैं और सबकी मोटरसाइकिल में अपना अपना बढ़िया, मतलब बाइक में बढ़िया लाइट है, हम लोग कर रहे हैं। बाकी जैसे हम लोग का तो पैसा भाई ग्रुप राइड का यही एक फ़ायदा है। देखो मस्त एक चाय मिल रही, रात के 12:30 बज रहे हैं और ये देखो नशा मुक्ति केंद्र में कैंप लगा हुआ है जो कि चाय सर्व कर रहा है। और एक हंसी की बात ये है भाई, देखो घना जंगल है इधर और यहाँ पर शैडो फॉक्स वाले भैया रात में 12 बजे ऑर्डर कलेक्ट कर रहे हैं। भाई चाय पी के कैसा लग रहा है? भाई चाय पी के बहुत अच्छा लग रहा है मुझे यहाँ पर। और अभी ऐसा फील आ रहा है कि अपन चाय पीने काफ़ी दूर आए यहाँ पर। भाई शकल देख लो, ऐसा आदमी अगर लखनऊ में मिले तो कभी भरोसा ना करना, पर्स चोरी करता है ये। सिर पे ले रख बना लो बस। चल रहा है ये देखो एमपी राइड पे खाना, रोड पे बैठ के, तिराहे पे बैठ के भंडारा करा। सुबह हुई है भाई बुंदेलखंड की पहाड़ियों पर और हम लोग लिटरली यहाँ पर रुके थे और स्टे करने के लिए। हमें तो बिल्कुल जस्ट ज़रा सा भी अंदाज़ा नहीं था कि एक बहुत ब्यूटीफुल सी पहाड़ी यहाँ पर हमें अपने स्टे के पीछे देखने को पड़ेगी। और साथ ही देख रहे हैं भाई पहाड़ी तो काफ़ी ज़्यादा ऊंची है बुंदेलखंड के हिसाब से, क्योंकि यहाँ पर ज़्यादा ऊंची पहाड़ी पाई नहीं जाती उत्तराखंड या फिर हिमाचल प्रदेश के मुकाबले। लेकिन देख सकते हैं फिर भी काफ़ी ज़्यादा सुंदर सा जंगल है। भले हरा भरा नहीं है क्योंकि अभी पतझड़ का मौसम चल रहा है, उस हिसाब से। ऑल राइट गाइस, फिलहाल हो चुकी है सुबह और हम लोग यहीं पर स्टे किए हुए थे। पता नहीं था कि भाई पीछे इतनी सुंदर सी पहाड़ी है और आगे भी सारे वाटरफॉल्स और यही सब हैं। और फिलहाल ये जो है भाई बुंदेलखंड की पहाड़ी यहाँ से शुरू होती है काफ़ी ज़्यादा किलोमीटर तक की, मतलब यूपी और एमपी बॉर्डर तक की। ये पूरा कुछ पता नहीं था क्योंकि यहाँ पर आया तो हूँ 1-2 बार लेकिन स्टे किया नहीं था। रात में फ़िलहाल यहीं पर कोई एक छोटा सा बस स्टैंड है, यहीं पर हम लोगों ने स्टे किया। अब हम लोग आगे की ओर जा रहे हैं क्योंकि यहाँ से 24 से 25 किलोमीटर दूर पे पूर्वा फॉल्स पड़ता है भाई, जो कि हम लोग की डेस्टिनेशन, हम लोग की मंजिल वही है जिसके लिए हम लोग लखनऊ से निकले थे। और यहाँ गांव के काफ़ी सारे लोग, जैसे भैया